हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल इंग्लिश ऑल न्यू एकेडमी। दिस वीडियो डील्स विद यूजफुल टिप्स फॉर स्कोरिंग 8 बैंड्स इन स्पीकिंग स्किल इन इंटरनेशनल इंग्लिश लैंग्वेज टेस्टिंग सिस्टम। आई हैव गिवन मेनी एग्जांपल्स टू हेल्प यू अंडरस्टैंड अबाउट द इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट्स विच आर हेल्पफुल इन एनहेंसिंग स्पीकिंग स्किल। I have also discussed about the topics and how you can speak about those topics effectively. So, I request you to watch the video till the end. Let's begin with speaking test. Mainly, there are three parts in the speaking test. First part is related with the introduction. It deals with some of the general questions related to yourself, your family, your education, your interest, or your city or your country. Then second part deals with a topic that is given to you. You are given 1 minute to think about it, and after 1 minute you have to speak for about 2 minutes about the given topic. Part three deals with the questions related to part two. Now, let's take the assessment criteria, the important aspects which are considered important when speaking skill is assessed. The very first thing is the task. Task means the questions that are assigned to you and how you respond to the task. Are you able to understand the question correctly? क्या आप क्वेश्चन को सही तरह से समझ पाए हो, और क्वेश्चन को सही तरह से समझ के क्या आपने सही आंसर किया है? आर यू एबल टू रिस्पॉन्ड करेक्टली? सो हियर ऑल्सो इट्स वेरी नेसेसरी टू कीप इन माइंड दैट यू शुड लिसन अटेंटिवली टू द क्वेश्चन एंड रिस्पॉन्ड करेक्टली। इफ यू रिस्पॉन्ड करेक्टली देन नेक्स्ट पॉइंट इज ऑर्गेनाइजेशन ऑफ द कॉन्टेंट। आप जो भी बोल रहे हो, जो भी सेंटेंस फ्रेम कर रहे हो, वो कितना वेल ऑर्गेनाइज्ड है। उसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कोहियरेंस। कोहियरेंस मीन्स हाउ यू आर एबल टू एक्सप्रेस, हाउ वेल यू आर एबल टू एक्सप्रेस योर आइडियाज। आपने अपने आइडियाज को कितना अच्छे से एक्सप्रेस किया है। इस तरह ने लिंक बिटवीन द आइडियाज एंड द सेंटेंसेस। जो भी आप आइडिया एक्सप्रेस कर रहे हो, क्या वो एक दूसरे से ठीक से लिंक्ड है? और लिंक है तो आपने किस तरह के लिंकिंग वर्ड्स यूज किए हैं। लिंकिंग वर्ड्स समझना बहुत ही जरूरी है, बिकॉज लिंकिंग वर्ड्स को अगर आप यूज करोगे तो आपकी स्पीकिंग स्किल बहुत ही इफेक्टिव होगी, और स्पीकिंग के साथ साथ आपकी राइटिंग स्किल भी इनहेंस हो जाएगी। सो यू नीड टू अंडरस्टैंड दैट फॉर कोहियरेंस we need to understand the importance of linking words, which are very helpful in linking one idea with the other, as well as these words are also very helpful in providing a variety of sentences which show your proficiency in the language. I have also discussed about discourse markers in other video which you can watch. These are other criterias which are also very much necessary when speaking skill is assessed. That is, vocabulary means you should have appropriate vocab, that is terminology according to the topic. Topic के हिसाब से आपके पास सही vocab होनी चाहिए। फिर grammar, you should be able to understand that whatever sentences you are framing are grammatically correct. There should be no grammatical error. Grammar भी आपका बहुत ही सही तरह से आपको use करना है, और grammar में आपको क्या क्या चीजें important है I have discussed in my other videos, so you can watch those, because today I am going to discuss about how to bring coherence in your content. आप जो भी बोलते हैं या लिखते हैं तो उसमें आप कितना इजीली अपने आइडियाज को एक्सप्रेस कर पाते हैं। आपको ये भी समझ लेना है कि लिंकिंग वर्ड्स का फंक्शन समझना बहुत ही जरूरी है, क्योंकि लिंकिंग वर्ड्स को भी आपने सही तरह से यूज करना है। यू शुड बी एबल टू अंडरस्टैंड द यूसेज एंड फंक्शन ऑफ लिंकिंग वर्ड्स। बेस्ड ऑन माई एक्सपीरियंस ऑफ मोर देन 14 ईयर्स ऑफ टीचिंग,
the competitive examinations as well as the exams like IELTS, TOEFL and many such examinations, I have come out with some easy techniques which will be very helpful to you in scoring more than 8 bands. Let's try to understand the function of each and every linking word. Linking word ka function samajhna bahut hi zaruri hai kyunki agar aap inko sahi tarah se use nahi kar payenge tab bhi aapka sentence incorrect ho jayega. लिंकिंग वर्ड्स को समझना और यूज करना बहुत ही इजी है पर आपको ध्यान से समझना है. आई हैव गिवन सो मैनी एग्जाम्पल्स सो दैट इट बिकम्स इजी फॉर यू टू अंडरस्टैंड द फंक्शन ऑफ लिंकिंग वर्ड्स. चलिए फर्स्ट वाला लेते हैं इफ एंड अनलेस. इफ और अनलेस को कंडीशन के बारे में बात करनी हो तब हम यूज करते हैं. वी यूज इट व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट सम कंडीशन. जैसे कि If you work hard, you can score good marks. अगर if या unless का मतलब है अगर. If you work hard, you can score good marks. अगर आप मेहनत करते हैं तो आप अच्छे मार्क्स ला सकते हो. तो कंडीशन क्या है अच्छे मार्क्स लाने के लिए? अगर आप मेहनत करते हो तो. अब मुझे अगर unless को यूज करना है तो the sentence formation will be different. If और unless दोनों synonyms हैं. दोनों का मीनिंग सेम है अगर, लेकिन दोनों की फॉर्मेशन अलग है. सो इफ आई वॉन्ट टू से द सेम सेंटेंस यूजिंग अनलेस देन इट विल बी अनलेस यू स्टडी हार्ड यू कैनॉट स्कोर गुड मार्क्स. अगर आप मेहनत नहीं करेंगे तो आपके अच्छे मार्क्स नहीं आ पाएंगे. आई हैव गिवन मैनी एग्जाम्पल्स विच वी विल टेक आफ्टर अंडरस्टैंडिंग अबाउट द फंक्शंस. देन वी टेक टिल and until which is used in context of time as condition. जब भी हम किसी condition की बात करते हैं जो कि time के context में है तब हम till या until को use करेंगे. For example, I have to wait here until my mother comes to pick me up. Until मतलब तब तक या जब तक. जब मम्मा मुझे लेने नहीं आते तब तक मुझे यहां पर ही रुकना है. तो जब तक. Until I tell you, you should not come out of the school. जब तक मैं ना कहूं तुम्हें स्कूल से बाहर नहीं आना है. तो ये क्या हुआ टाइम का कंटेक्स्ट. Then let's take after before. Here also we can see that these linking words are used in context of time. जैसे कि I will come with you After I complete my homework, मैं आपके साथ मेरा होमवर्क खत्म करने के बाद आ सकता हूँ. तो ये क्या है बाद. After means बाद में. तो ये भी एक कंडीशन की तरह हमने यूज किया. कब आ सकते हैं होमवर्क खत्म करने के बाद. Before means पहले. I will complete my homework before going to play. खेलने जाने से पहले मैं अपना होमवर्क खत्म कर लूंगा. तो दिस ऑल्सो इज यूज इन कंटेक्स्ट ऑफ टाइम. बिफोर मीन्स पहले. नाउ लेट्स टेक दीज वर्ड्स व्हेन व्हाइल एंड व्हेनेवर. दीज थ्री वर्ड्स आर ऑल्सो यूज इन कंटेक्स्ट ऑफ टाइम. तो किस तरह से. व्हेन आई वॉज स्टडिंग माई फ्रेंड केम टू माई हाउस. जब मैं पढ़ रहा था तब मेरा दोस्त मेरे घर आया. तो व्हेन मीन्स जब उस वक्त. व्हाइल इसका भी एग्जाम्पल ले लेते हैं. व्हाइल मीन्स कोई एक्टिविटी कंटिन्यूएशन में है. यू आर कंटिन्यूइंग विद दैट पर्टिकुलर एक्टिविटी. कंटिन्यू है तब कुछ एक्शन हुई. देन वी विल यूज व्हाइल. व्हाइल आई वॉज स्टडिंग माय सिस्टर वॉज डिस्टर्बिंग मी. जब मैं पढ़ रहा था तब मेरी सिस्टर मुझे डिस्टर्ब कर रही थी. तो द एक्शन वॉज इन कंटिन्यूएशन. Whenever means जब जब. When के साथ ever लगा दिया हमने तो इसका मीनिंग चेंज हो गया जब जब. Whenever I feel upset, I go into the forest. जब भी मैं upset होता हूँ तब मैं जंगल में चला जाता हूँ. Because there I feel peace of mind in nature. Nature के साथ हमें peace of mind, हमें मन को शांति मिलती है. दूसरा example लेते हैं. Whenever she is upset,
शी प्लेज हारमोनियम. जब भी वो अपसेट होती है तब वो हारमोनियम बजाती है. सो इन दिस कंटेक्स्ट वी कैन सी दैट वी कैन यूज दिस लिंकिंग वर्ड्स इन डिफरेंट कंटेक्स्ट्स. नाउ लेट अस ट्राई टू अंडरस्टैंड द यूसेज ऑफ हार्डली व्हेन, स्केयर्सली व्हेन एंड नो सूनर देन. यहां पर आपको याद रखना है कि ये कोरिलेटिव कंजंक्शंस है, मतलब एक के साथ दूसरा आएगा ही, ये पैर में है. जब भी हार्डली आएगा तो उसके साथ वैन होगा, स्केयर्सली के साथ भी वैन होगा और नो सूनर के साथ देन होगा. और इन तीनों वर्ड्स के मीनिंग सिमिलर हैं, दे आर सिनोनिम्स. इन वर्ड्स को हम कब यूज करते हैं, इनका फंक्शन भी देखा जाए तो जब हम दो एक्शन की बात करते हैं कि एक एक्शन खत्म हुई दूसरी एक्शन हो गई. इसकी सेंटेंस फॉर्मेशन कैसी है, आई हैव एक्सप्लेन्ड विद एग्जाम्पल. हम इसके काफी सारे एग्जाम्पल देखेंगे जिससे कि आपको इजिली समझ में आ जाए. तो आई होप यू हैव अंडरस्टूड हाउ टू यूज दिस वर्ड्स विच आर कॉल्ड लिंकिंग वर्ड्स. अब आप सोच रहे होंगे कि इफ या अनलेस, जब इनका मीनिंग सेम है तो हम क्यों ना एक ही वर्ड को लर्न करें. टिल या अनटिल, इनका भी मीनिंग सेम है तो हमें दोनों वर्ड्स और दोनों की फॉर्मेशन के बारे में क्यों समझना है. तो यहाँ पर एक बात बहुत ही अच्छे से आपको समझनी है कि अगर आप सेम वर्ड को बार बार यूज करेंगे तो इसका मतलब है कि आपके पास ज्यादा वर्ड्स नहीं है और इससे क्या होगा, आपके स्किल्स बहुत पुअर लगेंगी. मीन्स आपका जो स्पीकिंग है या आपका राइटिंग पार्ट है वो इफेक्टिव नहीं होगा. इसीलिए आपको एक ही वर्ड को बार बार यूज नहीं करना है. यू कैन यूज द सिनोनिम. मैंने बहुत से और भी वीडियोस में इस बारे में बताया है और ये तो मैंने कुछ ही लिंकिंग वर्ड्स लिए हैं. बहुत सारे लिंकिंग वर्ड्स हैं जिन्हें यूज करके हम अपनी राइटिंग और स्पीकिंग स्किल इफेक्टिव कर सकते हैं. और अगर आपको IELTS नहीं भी देना है तब भी आपकी इंग्लिश जो है वो बहुत ही फ्लुएंट हो जाएगी. यू विल बी अ प्रोफिशिएंट स्पीकर ऑफ इंग्लिश इफ यू नो द करेक्ट यूसेज ऑफ कनेक्टिव्स. नाउ लेट्स ट्राई टू अंडरस्टैंड व्हाई डू वी हैव टू यूज डिफरेंट लिंकिंग वर्ड्स. एक या दो वर्ड्स ही क्यों नहीं चलेंगे. तो दिस इज द थिंग दैट यू नीड टू रिमेंबर. आपको ये याद रखना है कि हमें अलग अलग लिंकिंग वर्ड्स क्यों यूज करना चाहिए. वाई डू वी हैव टू अवॉइड यूजिंग एनी लिंकिंग वर्ड रिपीटेडली. वाई, बिकॉज इट शोज पुअर स्पीकिंग स्किल और पुअर राइटिंग स्किल. आपके पास वर्ड्स ही नहीं है तब आप बार बार एंड का यूज करोगे, बार बार बिकॉज का यूज करोगे, बार बार टिल या अनटिल का ही यूज करोगे. तो ऐसे नहीं करना है. जितने भी लिंकिंग वर्ड्स हैं कोशिश करें कि उनके फंक्शंस के बारे में अच्छे से समझो और उनका यूसेज भी सीखो. नाउ लेट्स ट्राई टू अंडरस्टैंड द यूसेज ऑफ इफ एंड अनलेस विद एग्जाम्पल्स. नाउ यू बी केयरफुल अबाउट द फॉर्मेशन ऑफ द सेंटेंस. अब आपको यहाँ सेंटेंस फॉर्मेशन का ध्यान रखना है. If we don't quarrel, we can live happily. अगर हम झगड़ा ना करें तो हम खुशी से रह सकते हैं. तो ये देखो, यहाँ पर if has come in the beginning. If मतलब अगर, अगर हम झगड़ा ना करें तो कंडीशन क्या है, what is the condition to live happily, खुशी से रहने के लिए क्या कंडीशन है, आपको झगड़ा नहीं करना है. और ये सेंटेंस फॉर्मेशन भी आप देख लीजिए. अब हमें अनलेस का यूज करना है. मीनिंग तो सेंटेंस का सेम रहेगा लेकिन आप देखेंगे कि देयर आर सम चेंजेस दैट हैव बीन मेड इन द सेंटेंस फॉर्मेशन. अनलेस यू स्टॉप क्वारलिंग यू कांट लिव हैप्पीली. जब तक आप झगड़ा करना बंद नहीं करोगे तब तक आप खुशी से नहीं रह सकते हैं. तो जब तक आप स्टॉप नहीं करोगे झगड़ा, तो ये कंडीशन है. तो आपने देखा कि अगर इफ यूज किया तो सेंटेंस फॉर्मेशन किस तरह से है और अनलेस यूज करते हैं तो किस तरह की सेंटेंस फॉर्मेशन है. और अनलेस यहाँ पर वो नेगेशन कर रहा है कन्वे. हियर द वर्ड अनलेस इटसेल्फ कन्वेज द नेगेशन. अनलेस यू स्टॉप क्वारलिंग मीन्स इफ यू डोंट स्टॉप क्वारलिंग. लेट्स टेक थर्ड एग्जाम्पल. इफ यू डोंट वर्क हार्ड You can't succeed in life. अगर आप हार्ड वर्क नहीं करोगे तो आप लाइफ में सफल नहीं होंगे. तो अगर, अगेन कंडीशन क्या है, अगर आप मेहनत नहीं करोगे तो. अब दूसरा देखते हैं एग्जाम्पल जिसमें नेगेशन नहीं है.
इफ यू वर्क हार्ड यू कैन सक्सीड इन लाइफ, अगर आप मेहनत करते हो तो आपको लाइफ में सक्सेस मिलेगी। अब अनलेस को भी देखते हैं। अनलेस यू वर्क हार्ड यू कांट सक्सीड इन लाइफ, जब तक आप मेहनत नहीं करोगे तब तक आपको सफलता नहीं मिल पाएगी। लेट अस टेक फिफ्थ एग्जाम्पल। इफ यू आर प्रोफिशिएंट इन इंग्लिश यू कैन इजीली क्लियर IELTS। अगर आप इंग्लिश में प्रोफिशिएंट हो तो आप क्लियरली एग्जाम को पास कर लोगे। अनलेस यू आर प्रोफिशिएंट इन इंग्लिश यू कांट क्लियर द एग्जाम। अगर आप इंग्लिश में प्रोफिशिएंट नहीं हो तो आप एग्जाम क्लियर आसानी से नहीं कर पाओगे। तो हमने देखा आप इन वर्ड्स को किस तरह से सेंटेंस में फ्रेम कर सकते हैं। नाउ लेट्स डिस्कस अबाउट टिल एंड अनटिल। टिल एंड अनटिल आल्सो आर सिनोनिम्स, बट अगेन वी नीड टू अंडरस्टैंड द सेंटेंस फॉर्मेशन। और एक बार आप पैराग्राफ में राइटिंग हो या स्पीकिंग हो तो एक बार आप टिल यूज करो, फिर दूसरी बार अनटिल यूज कर सकते हो, थर्ड टाइम आफ्टर यूज कर सकते हो, बिकॉज इट विल बी हेल्पफुल इन प्रोवाइडिंग अ वैरायटी ऑफ सेंटेंसेस। आपके पास बहुत सारी नॉलेज है, ये हमें रिवील करना है तो हमें अलग अलग कनेक्टिव्स यूज करने चाहिए। लेट अस टेक एग्जाम्पल। यू शुड नॉट लीव स्कूल अनटिल योर सिस्टर कम्स टू पिक यू अप। जब तक तुम्हारी सिस्टर तुम्हें लेने ना आ जाए तब तक तुम्हें स्कूल से नहीं जाना है। तो अनटिल का क्या मतलब हुआ? जब तक भी कंडीशन हुई, लेकिन टाइम के कंटेक्स्ट में, जब तक इन द कंटेक्स्ट ऑफ टाइम। सेकेंड एग्जाम्पल। यू शुड वेट योर टिल योर सिस्टर कम्स डाउन स्टेयर्स। आपके सिस्टर नीचे नहीं आ जाते हैं तब तक आपको यहीं पर रुकना है। तो जब तक मीन्स टिल। माला विल नॉट गो होम अनटिल हर फादर कम्स टू पिक हर अप। जब तक माला के पापा उसे लेने नहीं आ जाते तब तक माला घर पर नहीं जाएगी। डोंट गो एनीवेयर अनटिल द टीचर परमिट्स यू। टीचर ना कहे तब तक कहीं पर भी नहीं जाना है। वी कांट गो आउटसाइड द क्लासरूम अनटिल द बेल रिंग्स। बेल ना बजे तब तक हमें क्लासरूम के बाहर नहीं जाना है। तो हमने देखा कि इफ और अनलेस भी कंडीशन है, टिल और अनटिल भी कंडीशन है, लेकिन दोनों के ही मीनिंग्स अलग हैं और दोनों के ही सेंटेंस फॉर्मेशन भी अलग हैं। नाउ लेट्स टेक आफ्टर एंड बिफोर। यू कैन एंटर द एग्जामिनेशन हॉल आफ्टर शोइंग द आइडेंटिटी कार्ड। तो यहां पर ये भी कंडीशन की तरह है, आप एग्जामिनेशन हॉल में जा सकते हो, लेकिन कब? अपना आइडेंटिटी कार्ड दिखाने के बाद। तो आफ्टर मतलब बाद में, आइडेंटिटी कार्ड दिखाने के बाद में आप एग्जाम हॉल में जा पाओगे। सेकेंड एग्जाम्पल। यू कांट लीव द क्लासरूम बिफोर कंप्लीटिंग द असाइनमेंट। असाइनमेंट कंप्लीट करने के पहले आप क्लासरूम नहीं छोड़ सकते हो। तो बिफोर मतलब पहले, कोई भी काम करने के पहले आप दूसरा काम नहीं करेंगे। इन दैट कंटेक्स्ट वी हैव टू यूज बिफोर और आफ्टर। द ट्रेन हैड लेफ्ट बिफोर शी रीच द स्टेशन। वो स्टेशन गई उसके पहले ही ट्रेन जा चुकी थी। वी कांट अटेम्प्ट द स्पीकिंग टेस्ट बिफोर अटेम्प्टिंग द अदर टेस्ट। ये भी आपको पता होगा कि स्पीकिंग टेस्ट लास्ट वाला होता है, स्पीकिंग के पहले आपको दूसरे तीन टेस्ट क्लियर करने हैं। तो ये भी कंडीशन है कि आप स्पीकिंग टेस्ट तभी अटेम्प्ट कर पाओगे जब आप दूसरे तीन टेस्ट अटेम्प्ट कर चुके हो, मीन्स आपको वो एग्जाम देने हैं। अब यहां पर दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं आफ्टर को यूज करके। वी कैन अपियर इन द स्पीकिंग टेस्ट आफ्टर अपियरिंग द अदर थ्री टेस्ट। स्पीकिंग टेस्ट में आप कब अपियर हो पाओगे? जब आप दूसरे तीन टेस्ट में अपियर हो चुके हो। सो हियर वी हैव सीन इन द कंटेक्स्ट ऑफ टाइम हाउ वी कैन यूज दिस वर्ड्स फॉर कंडीशन। लेट्स टेक दिस वर्ड्स व्हेन, व्हेनेवर एंड व्हाइल। दिस वर्ड्स आर आल्सो यूज्ड टू टॉक इन द कंटेक्स्ट ऑफ टाइम। जैसे कि व्हेन मतलब जब, व्हेनेवर मतलब जब जब, और व्हाइल मतलब जब कोई एक्शन हो रही थी उस वक्त। तो चलो एग्जाम्पल लेते हैं। वी शुड नॉट स्पीक When elders are speaking, जब बड़े लोग बात कर रहे होते हैं तब हमें नहीं बोलना चाहिए। तब
और जब। अब while का example लो। While playing in the garden, he found a colorful marble. जब वो garden में खेल रहा था, the activity was going on, इसीलिए खेल रहा था, उस वक्त उसे एक colorful marble मिला। अब while की जगह पर अगर आप when use करेंगे, तो देखिए sentence formation कैसे होगा। When he was playing in the garden, he found a colorful marble. जब वो garden में खेल रहा था, तो यहाँ पर जब हो जाएगा। यहाँ पर action continued है, तो जब वो garden में खेल रहा था, तब उसे colorful marble मिला। Third example, I used to play violin whenever I felt sad. Whenever मतलब जब-जब मैं sad दुखी होता था, तब-तब मैं violin बजाता था। तो used to ऐसे words हमें use करने हैं, क्योंकि ये past habit के बारे में बता रहा है, और whenever मतलब जब-जब। अब इसे when करके कैसे लिखोगे? When I felt sad, I used to play violin. लेकिन आपने देखा, अगर हम whenever की जगह पर when का use करते हैं, तो it is not effective as well as it is not correct. क्योंकि यहाँ पर whenever होना चाहिए, क्योंकि आपने यहाँ पर used to use किया है. तो जब भी हम used to का use करें, तो ध्यान रखें past habit है, तो हमें उसी हिसाब से words use करने हैं. Fourth one, We should not watch television while studying. हमें पढ़ाई करते करते टेलीविजन नहीं देखना चाहिए, तो पढ़ाई करते करते इसका मतलब है while. अब देखो, अगर when use करोगे तो कैसे होगा? We should not watch television when we study. When मतलब जब हम पढ़ाई करते हैं, तब हमें टेलीविजन नहीं देखना है. लेकिन यहाँ पर while क्या कह रहा है? पढ़ाई करते करते, जैसे कि आप लिख रहे हो कुछ और टीवी भी देख रहे हो, तो हमें while का यूज करना है. He was studying when I went to his house. जब मैं उसके घर गया, तब वो पढ़ाई कर रहा था. तो उस वक्त, तब, तो ये उस वक्त है. When का मतलब है उस वक्त, और while means the action is in continuation. I hope you have understood. अब चलिए hardly when, scarcely when और no sooner than के function देखते हैं with example. ये तीनों ही words synonyms हैं, और आपको ये भी याद रखना है कि they are correlatives. Correlatives means जब भी hardly का use करोगे, उसके साथ when का use होगा. And these words are used to talk about two actions that take place one after the other. तो one after the other कैसे action है? I will explain you with examples. तो hardly के साथ हमेशा when होना चाहिए, scarcely के साथ भी when होगा, और no sooner के साथ then होगा. आपको ये भी याद रखना है कि हम when की जगह पर then और then की जगह पर when नहीं लिख सकते हैं या नहीं बोल सकते हैं. इनकी correct usage पता होनी चाहिए. तो अब example के साथ हम इनके meaning भी समझेंगे. Hardly had I entered into the examination hall when my friend called me. Hardly had I entered. पहले तो formation देख लो. Hardly आया starting में, फिर had past perfect tense का use हुआ, entered past participle form of the verb. तो ये एक action हुई, hardly had I entered into the examination hall. मैं examination hall में enter हुआ ही था. आप सिर्फ enter हुए ही हो अभी. उसी वक्त क्या हुआ? When my friend called me. और उसी वक्त आपको आपके फ्रेंड ने बुलाया. तो यहाँ पर दो एक्शन हुई. पहली एक्शन है कि यू एंटर्ड इनटू द हॉल. आप बस एंटर ही हुए हो, और उसी वक्त, व्हेन मतलब तभी, आपको आपके फ्रेंड ने बुलाया. तो इस तरह से ये दो एक्शन है. हैड का यूज हम तब करेंगे जब हम जो भी एक्शन पहले हो चुकी है उसके लिए, और उसके बाद जो एक्शन हुई वहां पर व्हेन आएगा. हार्डली डिड शी राइट एन एसे व्हेन द बेल रैंग. उसने ऐसे लिखा ही था कि तभी बेल बज गई. मींस तभी उसका ऐसे लिखना खत्म हुआ और उसी वक्त बेल बज गई. Scarcely did I start writing the points when the examiner told me to speak. मैंने बस पॉइंट्स लिखना स्टार्ट किया ही था कि तभी मुझे एग्जामिनर ने बोलने के लिए कहा. तो यहाँ पर आप देखो, scarcely है, hardly है. यहाँ पर हमने had का यूज किया था, लेकिन यहाँ पर did वाली फॉर्मेशन भी समझना जरूरी है. अगर हम had past perfect का यूज करते हैं, तो यहाँ past participle होगा.
अगर हम यहाँ पर did, that is past tense, if you are using past tense did with hardly, then we don't have to make any change in the verb form. Right क्या है? Verb है, action word है, तो वो root verb में means जैसा है वैसा ही रहेगा. Right का right ही लिखना है क्योंकि हमने यहाँ already past tense use कर लिया है. तो ये भी आपको याद रखना है. Hardly did she write an essay when the bell rang. और ये जो second वाला part है when के बाद वाला, ये हमेशा past tense में होगा. Scarcely did I start writing the points. तो यहाँ पर did का use हुआ, इसीलिए ये start V1 form में ही रहा. ये root verb है, हमने start में कोई change नहीं किया. और second part है when the examiner told me to speak. तो told है, that is past tense. Scarcely had I written a letter when the bell rang. मैंने letter लिखा ही था कि उसी वक्त bell बज गई. तो यहाँ पर हमने had का use किया, आप देख सकते हो. यहाँ did था तो इसका start writing का writing ही रहा, और यहाँ had का use किया तो write का V3 form हमें use करना है. ये past participle है तो ये past tense है, तो past participle write का होगा written. मैंने verb के related भी बहुत अच्छे से जानकारी दी है, तो आप मेरे उन videos को भी देखें कि V1, V2, V3 ये सारे जो verbs हैं इन्हें हमें कब use करना है. So here we have seen scarcely had I written a letter when the bell rang. तो यहाँ पर had आ गया, इसीलिए written हो गया. No sooner had I completed the writing task than the bell rang. अब देखिए, हमने scarcely और hardly का usage देखा, अब no sooner. No sooner के साथ than then आएगा. No sooner had I completed the writing task. मैंने writing task खत्म किया ही था कि उसी वक्त, then का मतलब ही उसी वक्त, तभी bell बज गई. No sooner did I complete the writing task than the invigilator took my paper. मैंने writing task खत्म किया ही था कि उसी वक्त invigilator ने मेरा paper ले लिया. So I hope you have understood the formation as well as the meaning. Now let us take one speaking task. आपको part 2 में एक topic मिलता है, उसमें आपको एक minute के लिए सोचने का time दिया जाएगा उस topic के related, और एक minute के बाद आपको 2 minute के लिए बोलना है. तो suppose यहाँ पर आपको question मिला कि tell about one such incident which has left indelible impression on your mind. Means आप ऐसे incident के बारे में बताओ जो आपको हमेशा के लिए याद रह गया, आपके मन पे वो हमेशा के लिए छप चुका, ऐसा कोई इंसिडेंट है क्या? तो हम कैसे स्टार्ट करेंगे? स्टार्ट करना तो बहुत इजी है, तो आप इस तरह से स्टार्ट कर सकते हो. मैंने ये एग्जांपल दिखाया है. जो भी लिंकिंग वर्ड्स हमने अभी सीखे हैं उन्हें हम कैसे यूज कर सकते हैं, और इन लिंकिंग वर्ड्स के अलावा और भी बहुत से लिंकिंग वर्ड्स हैं जो मैंने यहाँ पर यूसेज में लिए हैं. तो उन लिंकिंग वर्ड्स के रिलेटेड भी जानकारी लेनी है तो आप मेरे और वीडियोस भी देख सकते हैं. मैंने यहाँ पर ये बताया है आपको एग्जांपल देकर कि आपको 2 मिनट के लिए अगर ऐसा कोई टॉपिक मिला है, एज आई टोल्ड यू, देन हाउ वुड यू राइट इट यूजिंग द लिंकिंग वर्ड्स. और आप ये भी इसमें ध्यान रखें कि एक आइडिया दूसरे आइडिया से कैसे लिंक किया गया है और ये कितना इफेक्टिव है. आप फिर अपने आप से भी सोचें कि अगर मैं यहाँ पर अगर ये लिंकिंग वर्ड्स यूज नहीं करती तो यहाँ पर ये पैराग्राफ अगर मैं बोलूँ तो कैसा लगेगा. यू विल योर सेल्फ बी एबल टू अंडरस्टैंड द डिफरेंस. आपको खुद ही पता चल जाएगा विच वन इज मोर इफेक्टिव, वेदर द वन in which you haven't used any linking word or very few linking words, or this one in which the linking words have been used appropriately. तो चलिए पढ़ते हैं आप कैसे आंसर दोगे उसका. I can recall an incident of my school days when I was in class 5. तो आपको properly इसको organize करना है, start करना है कि आप incident बता रहे हो कौन सा incident है. तो आपको याद है कि जब आप class 5 में थे तो ये स्कूल डेज का ये इंसिडेंट है. आई यूज टू वेट नियर द गेट ऑफ माई स्कूल टिल माई मदर केम टू पिक मी अप, बट वन डे शी वॉज लेट. आई वॉज टायर्ड ऑफ स्टैंडिंग देयर फॉर अ लॉन्ग टाइम एंड वॉज फीलिंग हंग्री टू, सो आई सैट अंडर द बनियन ट्री
which was beside the school gate. तो यहां तक स्कूल गेट तक आपने देखा कि मैंने पहले कंजंक्शन लिंकिंग वर्ड व्हेन का यूज कर लिया, फिर आई यूज टू, तो आई यूज टू शोज योर पास्ट हैबिट, देन आई हैव यूज टिल विच यू हैव जस्ट लर्नड, हियर यू कैन इवन से अनटिल, देन आई हैव यूज टू एडवर्ब, इट इज एन एडवर्ब, एंड आई हैव ऑल्सो यूज सो, देन हियर आई हैव यूज विच, देन बिसाइड. I have discussed about the usage of the words like beside, besides, since in other video. So you can watch those two. I have also used here hardly, had, and so many such linkers. So now let us try to understand what is written here using the linking words. Now you are talking about one such incident related to your school days when you were in standard 5. You said that I used to wait near the school gate and I used to wait there till my mother came. आपकी मम्मा आपको लेने ना आ जाए तब तक आप स्कूल गेट के पास ही रुकते थे. पर एक दिन क्या हुआ, but one day she was late. यहाँ but का यूज हुआ. I was tired of standing there for a long time and was feeling hungry too. Too आपने word use किया, means that also shows your language proficiency. Also की जगह पर हमने टू का यूज किया तो ये ज्यादा इफेक्टिव हो गया. अब वो कह रही है कि मैं वहां खड़े खड़े बहुत देर से खड़े खड़े थक गई थी और भूख भी लग गई थी, इसीलिए क्या किया, सो आई सैट अंडर द बनियन ट्री विच वॉज बिसाइड द स्कूल, इसीलिए मैं बनियन ट्री के नीचे बैठ गई जो कि स्कूल की साइड में था, बिसाइड मतलब साइड में. आई टुक माई लंच बॉक्स आउट ऑफ माई बैग, मैंने अपना लंच बॉक्स बाहर निकाला बैग से, बट यहाँ पर देखो हार्डली हैड जो आपने सीखा किस तरह से यूज हुआ है, बट हार्डली हैड आई ईटन अ रेड बेरी व्हेन अ पुअर चाइल्ड केम नियर मी, ही स्टार्टेड ईटिंग माय बेरीज, आई वाज सो स्टार्टल्ड दैट आई कुडंट अटर अ वर्ड, नो सूनर हैड ही ईटन ऑल द बेरीज देन ही रैन अवे टुवर्ड्स अ हट नियर बाय. अब यहां पर वो कह रही है कि मैं पेड़ के नीचे बैठ गई, बिसाइड वर्ड यूज हुआ, कौन सा वाला पेड़, जो स्कूल के पास है, वहां मैंने लंच बॉक्स निकाला लेकिन मैंने एक बेरी खाई ही थी, हार्डली हैड आई ईटन अ रेड बेरी, मैंने एक बेरी खाई ही थी कि तभी, व्हेन मतलब तभी, एक पुअर चाइल्ड वहां पर आ गया और उसने आकर क्या किया, ही स्टार्टेड ईटिंग माई बेरीज, आई वॉज सो स्टार्टल्ड दैट I couldn't utter a word. तो यहाँ पर so that ये भी एक linking word है. अब अगर आप यहाँ पर इन words की जगह पर सिर्फ and या but का ही use करेंगे तो आप समझ सकते हैं कि वो किस तरह का paragraph होगा. तो फिर उसने berry एक खाई ही थी और तभी एक बच्चा वहां पर आ गया और उसने क्या किया, वो बेरीज खाने लग गया और वो एकदम से हक्की बक्की हो गई. हक्के बक्की हो जाना स्टार्टल्ड मतलब कि हम खा रहे हैं और अचानक से कोई आके अपने आप से हमारे बॉक्स में से खाए तो हम थोड़ी देर के लिए तो हक्के बक्के हो जाएंगे. और वो भी छोटी थी तो समझ नहीं पाई एकदम से क्या कहें क्या ना कहें, तो वो एकदम से हक्की बक्की हो गई एंड कुडंट अटर अ वर्ड और कुछ बोल नहीं पाई. फिर देखो यहाँ पर फिर से लिंकिंग वर्ड जो हमने अभी सीखा है, दिस लिंकिंग वर्ड वी हैव जस्ट लर्नड, No sooner had he eaten all the berries than he ran away towards a hut nearby. उसने berries जैसे ही खत्म की, no sooner मतलब जैसे ही उसने सारी berries खा ली, then means तब वो एक नजदीक में हट है, झोपड़ी है, वहां दौड़कर चला गया. I wanted to play with him, but he ran away. यहाँ but का यूज हुआ है, मुझे उसके साथ खेलना था लेकिन वो दौड़ गया. Then, then, again it is a linking word, then. क्योंकि एक पैराग्राफ को आप दूसरे पैराग्राफ से कैसे कनेक्ट कर रहे हो वो बहुत जरूरी है. यहाँ पर आपने देखा कैसे कनेक्टेड है वर्ड्स, वो चला गया, फिर क्या हुआ, देन आई पुट माई लंच बॉक्स इन टू माई बैग एंड आई वॉज स्ट्रैपिंग द बैग वेन माई मदर कॉल्ड मी, फिर वो दौड़ के चला गया, फिर मैं अपना लंच बॉक्स मेरे बैग में रख रही थी और अपने बैग को गर्ल्स स्टेपिंग मतलब बंद कर रही थी, तभी व्हेन तभी मदर ने मुझे बुलाया मतलब मम्मा उसको लेने आ गए. आफ्टर रीचिंग होम आई टोल्ड हर अबाउट द इंसिडेंट, यहाँ पर आपने देखा कि एक के बाद एक बहुत ही इजीली आइडियाज एक्सप्रेस हो रहे हैं.
फिर क्या हुआ, घर पहुंच गए और घर पहुंचने के बाद आफ्टर मतलब घर पहुंचने के बाद मैंने सारी बात अपनी मदर को बताई। स्माइलिंग एट मी शी हग्ड मी एंड ब्रॉट फॉर मी अ बॉल फुल ऑफ जूसी रेड बेरीज अलॉन्ग विद माई फेवरेट कुकीज। स्माइलिंग एट मी, अब देखिए ये भी अलग अलग तरह के सेंटेंस हैं। अगर आप यहाँ पर सिर्फ इतना लिखोगे शी स्माइल्ड एट मी एंड शी गेव मी रेड बेरीज, तो कैसे कितना इफेक्टिव लगेगा। और अगर मैंने शी स्माइल्ड एट मी की बजाय मैंने स्टार्ट किया है स्माइलिंग एट मी शी हग मी एंड ब्रॉट फॉर मी अ बॉल फुल ऑफ जूसी रेड बेरीज अलॉन्ग विद माई फेवरेट कुकीज। अलॉन्ग विद ऑल्सो इज अ connective, it is a linking word. Along with means and, लेकिन मैं अगर यहाँ पर and का use करूँगी तो वो ज़्यादा effective नहीं लगेगा. If I am using along with in place of and, then it has become more effective. Moreover, और क्या दिया उन्होंने cookies और berries के अलावा, तो ये linking word है. देखो इसके साथ मैंने इसको link किया, मुझे मम्मा ने berries और cookies तो दी लेकिन और भी कुछ दिया. मोर ओवर शी गेव मी अ पैकेट ऑफ कुकीज टेलिंग मी टू गिव इट टू द चाइल्ड इफ ही कम्स. इफ मतलब अगर, और मुझे एक कुकीज का पैकेट भी दिया टेलिंग मी, और मुझे कहा कि अगर वो बच्चा आए तो उसे दे देना. तो इफ मीन्स अगर, तो ये लिंक हो रहा है कि पैकेट दिया, क्यों दिया, क्या कहा. तो एक के बाद एक इजिली आप समझ पा रहे हो क्या इंसिडेंट है. अब वो दूसरे दिन स्कूल गई. द नेक्स्ट डे व्हाइल आई वाज सिटिंग अंडर द बनियन ट्री वेटिंग फॉर माय मदर द चाइल्ड केम. व्हाइल मतलब जब मैं वहां पर बैठी हुई थी और मैं अपने मदर की वेट कर रही थी तब वो बच्चा आ गया. एज टोल्ड माय मदर, एज अगेन लिंकिंग वर्ड, वो उस बच्चे को देखा तो उसे याद आ गया. तो जैसा कि मुझे मदर ने कहा था, I took out the packet of cookies from my bag and gave it to the child. जैसा कि मुझे मदर ने कहा था, मैंने कुकीज का पैकेट बैग में से निकाला और उस बच्चे को दे दिया. Taking the cookies, he smiled at me. उसने कुकीज ली और मेरी ओर स्माइल किया. तो यहाँ पर भी आप देखिए, आप बोलते हुए भी ऐसे पॉज ले सकते हैं, आपको बार बार एंड का भी यूज नहीं करना है. यहाँ पर आपकी राइटिंग स्किल भी इम्प्रूव हो रही है. बिफोर आई कुड से समथिंग He ran towards his hut. पर something को anything होना चाहिए, तो आपको ये भी याद रखना है, before I could say anything, मैं कुछ कहूँ उससे पहले. So let us make the change, before I could say anything. He ran away towards his hut. मैं कुछ कहूँ उससे पहले वो अपनी हट की ओर दौड़ गया. तो यहाँ पर देखिए, before आपने अभी सीखा था. फिर क्या हुआ, I still remember the innocent face of that cute child. मुझे आज भी उस बच्चे का innocent face याद है. तो ये ऐसा incident है जो उसने बताया कि उसे हमेशा के लिए याद रह गया. So here, I hope you have understood how you can speak effectively and how linking words are very much helpful in enhancing your speaking skill. Along with speaking skill, you can also enhance your writing skill. In all my videos, you will find that I have tried to give you some such examples with proper organization so that you can easily understand and also implement. I hope you liked the video. So please like it and also subscribe. और साथ में बेल आइकन को भी क्लिक करें, क्योंकि मेरे जो भी नए वीडियोस आएंगे वो आप तक सबसे पहले पहुंचेंगे और आप सबसे पहले उनको देख पाएंगे. मेरे जो भी वीडियोस हैं उसमें मैंने बहुत ही अच्छे से हर एक चीज को एक्सप्लेन किया है, ताकि आप जब किसी भी चीज को समझें, ग्रामर है या वोकैबलरी है या क्रिएटिव राइटिंग है, तो आपको ईजिली समझ में आ जाए. थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो.